Hello everybody, this is Sangram. Welcome to my channel Wells, the hub of mechanical engineering. So guys, today we are going to learn about the necessity of unconventional machining. इसका मतलब है जो unconventional machining है उसका जरूरत हमें क्यों पड़ी, और simply you can say that जो conventional machining हमारे पास available है, just like lathe machine, milling machine, drilling machine, shaper machine, तो उसमें से उससे हमें क्या ऐसा नहीं कर पाते हैं जिसके लिए हमें अनकन्वेंशनल मशीनिंग की तरफ से जाना पड़ता है. सो देयर आर mainly 7 points my dear. So let's discuss one by one. Okay, so first point is, आपने देखा होगा कि जो भी वर्कपीस हमारे पास अवेलेबल है ना, उसका जो टूल होता है मशीनिंग करने के लिए वो हमेशा 30 to 50% वर्कपीस से हार्डर होना चाहिए. बट ऐसा भी कुछ वर्कपीस और हमको मशीनिंग करना पड़ता है कुछ मटेरियल को जिसके मशीनिंग करने के लिए हमारे पास टूल अवेलेबल नहीं होता है. तो इन दैट केस वी आर गोइंग फॉर अनकन्वेंशनल मशीनिंग माइंड योर राइट. एंड सेकंड पॉइंट, व्हाट इज द सेकंड पॉइंट, ऐसा भी कुछ मटेरियल होता है कि जिसका पूर्ण मशीनेबिलिटी होता है. मशीनेबिलिटी का मतलब होता है इजी ऑफ मशीनिंग, मतलब इजीनेस ऑफ मशीनिंग, मतलब मशीनिंग करने से कितना आसान होता है. बट यहाँ पर लिखा है सम मटेरियल विल हैव पूर्ण मशीनेबिलिटी. लाइक क्या क्या होता है वो, नॉर्मली जो सुपर एलॉयस होता है हमारा, वो सब पूर्ण मशीनेबिलिटी में आता है. जस्ट लाइक टिटेनियम एलॉय और निकल वेस्ट एलॉय, वो सब कन्वेंशनल मशीनिंग मेथड से नहीं हो पाता है, इसलिए हम नॉन कन्वेंशनल की तरफ जाना पड़ता है. नेक्स्ट रीजन होता है जो स्मॉल साइज नॉन सर्कुलर होल्स होता है, वो सब भी नहीं हो पाता है. जैसे मैं दिखाता हूँ आपको फिगर में, ये देखिए, ये वाला जो नॉन सर्कुलर होल है, ये वाला होल है, ये वाला होल है, ये सब आसानी से कन्वेंशनल मेथड में नहीं हो पाएगा. अगर होगा भी तो बहुत सारा टाइम लेगा जो कि कॉस्ट इफेक्टिव आ जाएगा, इसलिए वी आर जस्ट गोइंग फॉर नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग. और नेक्स्ट रीजन क्या है, मेकिंग स्मॉल साइज सर्कुलर होल्स. आपने देखा होगा जो कार्बोरेटर में होल है, ये जो स्प्रे करने के लिए, और जो भी कुछ छोटा छोटा होल नोजल देखा होगा ना अपन, बहुत छोटा छोटा, वो सब होल, मतलब होल साइज लेस देन और इक्वल टू 0.1 mm. अगर करना है हमको इतना 0.1 mm सर्कुलर होल, तो नॉर्मली जो कन्वेंशनल मशीनिंग है इससे उसकी मदद से नहीं हो पाएगा, इसलिए हम नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग की तरफ से जाते हैं. और क्या रीजन है देखते हैं. मेकिंग होल्स इज हाईली ब्रिटल मटेरियल इज नॉट पॉसिबल माइंड योर. एकदम ब्रिटल मटेरियल मींस ग्लास ले लो. ग्लास में अगर आप हमारा लेथ मशीन और ड्रिलिंग मशीन ये सब यूज करके होल का कुछ भी मशीनिंग करना चाहते हो आप ग्लास को लेकर, तो इज दैट पॉसिबल? नॉट पॉसिबल माइंड योर, क्योंकि ये हाईली ब्रिटल मटेरियल है. अगर कुछ भी मशीनिंग आप करेंगे तो इसमें क्रैक जनरेट हो जाएगा, नहीं तो वो पूरा ब्रेक डाउन हो जाएगा, टूट जाएगा, राइट. नेक्स्ट रीजन क्या है, मशीनिंग ऑफ वेरी सॉफ्ट मटेरियल लाइक रबर इज नॉट पॉसिबल. हाँ, अगर आप आपका एरिया जो सिंपल जो है रबर लाइक मटेरियल को, उसको अगर आप चाहोगे मशीनिंग करने के लिए, वो तो नॉर्मली नहीं हो पाएगा. अगर आप कुछ टूल भी लगाओगे तो वो पूरा घुस ही जाएगा उसके अंदर. तो वेरी डक्टाइल मटेरियल और वेरी ब्रिटल मटेरियल बोथ आर नॉट पॉसिबल बाय कन्वेंशनल मशीनिंग. ओके, नेक्स्ट जो फाइनल पॉइंट है वो है मैन्युफैक्चरिंग ए कॉम्प्लेक्स कॉन्केव कर्वेचर इज नॉट पॉसिबल. मतलब जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है मशीनिंग करने के लिए, वो सब कन्वेंशनल मशीनिंग में पॉसिबल नहीं हो पाएगा. और उसका थोड़ा इमेज दिखाया था मैं, ये देखिए, ये ऐसे वाला स्ट्रक्चर नॉर्मली हम कैसे फॉर्म करेंगे, नहीं हो पाएगा नॉर्मली. ये सब आप इमेज देख पाते हो ना, ऐसे वाला स्ट्रक्चर हम इजीली फॉर्म कन्वेंशनल मशीनिंग की मदद से नहीं कर पाएंगे. ये भी देखो, ऐसा स्ट्रक्चर नहीं होएगा नॉर्मली, इसलिए हम नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग की मदद से हम ये सबको मशीनिंग करते हैं. मशीनिंग तो हमें जरूरत है क्योंकि प्रोडक्ट हमको बहुत ही जरूरत है, इसलिए हम कैसे भी मशीनिंग करना पड़ेगा ना, इसलिए तो हम नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग की तरफ से जाते हैं. ठीक है, और क्या क्या नॉन कन्वेंशनल मशीनिंग है थोड़ा देख लेते हैं. हाँ, ये पे देखिए, mainly this kind of non-traditional machining you are studying in your syllabus, right? First is EDM, that is electro discharge machining. Second is ECM, that is electrochemical machining.
third is USM, stands for ultrasonic machining, and fourth is AJM, that is abrasive jet machining, and fourth is EBM, that is electron beam machining, and finally LBM, that is laser beam machining. So these are the 6 non-traditional machining normally we are studying in our syllabus. So my next target is I will discuss one by one. So if you are not connected with my channel, so you can subscribe my channel. So thank you, thanks for watching.